नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज 72 और मैं हूं अनुष्का शर्मा। देश दुनिया की सबसे बड़ी और ताजा खबरों के साथ हाजिर हैं हम। तो आइए बिना वक्त गवाए चलते हैं खबरों की तरफ। दिल्ली एनसीआर में मॉनसून जाते जाते भी अपना असर दिखा रहा है। आईएमडी के पूर्व अनुमान के अनुसार अगले 4 दिन फिर बारिश का अलर्ट है। इस बार देश के कई हिस्सों में लगातार बारिश देखने को मिल रही है। ऐसे में दिल्ली एनसीआर में फिर बारिश होने की संभावना जताई गई है। रविवार से मंगलवार तक अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार शनिवार को आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे, लेकिन धूप भी निकली रहेगी। वर्षा होने की संभावना फिलहाल शनिवार को नहीं है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान 35 और 25 डिग्री रहने के आसार हैं। रविवार को मंगलवार तक वर्षा का जो दूसरा दौर आरंभ होगा, उसमें सोमवार के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया। इसी दिन से तापमान में भी गिरावट आनी शुरू हो जाएगी। मौसम विभाग के मुताबिक 4 अक्टूबर को आसमान में बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश नहीं होगी। इन दिनों अधिकतम तापमान 34 से 35 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 24 से 25 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जाएगा। हालांकि 5 अक्टूबर से इस स्थिति में बदलाव की शुरुआत होगी, जब बारिश और गरज के साथ आंधी चलने का पूर्व अनुमान जताया गया है। असली बदलाव 6 अक्टूबर से होगा। इसी के साथ मौसम विभाग के अनुसार बिहार में 7 अक्टूबर तक बारिश का दौर जारी रहेगा। झारखंड के दुमका जिले में बुधवार रात तेज बारिश के बीच 50 वर्षीय महिला की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार गिलानपाड़ा मोहल्ले की सावित्री देवी घर से बाहर निकली और पानी भरे रास्ते पर चलते हुए नाले में गिर पड़ी। वो नाले की गहराई का अंदाजा नहीं लगा सकी और पानी के तेज बहाव में बह गई। मौसम विभाग ने देश के 13 राज्यों में तेज हवा, घने बादल और तेज बारिश की संभावना जताई है। जिन राज्यों के लिए अलर्ट जारी किया गया है, उनमें आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक के कुछ हिस्से, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश के इलाके, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर भी शामिल है। हरियाणा में मौसम फिर करवट लेने वाला है। भारतीय मौसम विभाग ने शनिवार रात से एक पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की चेतावनी दी है। इसके असर से 5 से 8 अक्टूबर तक प्रदेश में बारिश और ओलावृष्टि की संभावना है। इसके लिए येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया। मौसम विशेषज्ञों ने किसानों और आम लोगों को सतर्क रहने की भी सलाह दी है। बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के कारण पश्चिम बंगाल में बृहस्पतिवार को विजयदशमी के दिन कई जिलों में बारिश हुई, जिसमें दुर्गा पूजा की रौनक फीकी पड़ गई। मौसम विभाग ने बताया कि 6 अक्टूबर सुबह तक बारिश होने की संभावना है। कोलकाता और दक्षिण बंगाल के अन्य जिलों में बृहस्पतिवार सुबह से ही बादल छाए रहे और कई जगह तेज बारिश हुई। पूजा पंडालों और विसर्जन में शामिल लोगों को इस वजह से परेशानी उठानी पड़ी। मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण 24 परगना, पूर्व और पश्चिम मेदिनीपुर और झारग्राम जिलों में अगले 24 घंटे में भारी से बहुत भारी बारिश हो सकती है। विभाग ने लोगों से अपील की है कि वे सतर्क रहें और बहुत जरूरी होने पर ही घर से बाहर निकलें।